क्या आप भी ऐसे और ऐसे या फिर ऐसे, जी हाँ, ऐसे साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में यूज़ करके अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं? तो टेंशन ना लें, इस वीडियो में आपको 3 ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जिनसे आपको इजीली पॉपुलर साउंड इफेक्ट मिनटों में मिल जाएंगे। नंबर 1 वेबसाइट है पिक्सेल्स। इसमें आपको हर तरह के कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। सेकंड नंबर पर है freesound.org। इस वेबसाइट पर आपको कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट के साथ साथ अपनी वीडियो के लिए बैकग्राउंड म्यूजिक भी मिल जाएगा। थर्ड नंबर पर एक ऐसी वेबसाइट है जिसे यूट्यूब खुद रेकमेंड करता है, यानी यूट्यूब लाइब्रेरी। इसमें आपको हर तरह के ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट और म्यूजिक इजीली मिल जाएंगे। तो इस वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दें और ऐसी ही अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के लिए Y2 पेंटोमेथ को सब्सक्राइब कर लें।